फ्रेंड्स, एक न्यूज़पेपर कटिंग आपको सामने दिख रहा है और इसमें लिखा हुआ है कि जो स्टूडेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का वेट कर रहे थे, मतलब फ्रेशर स्टूडेंट जो आप एग्जाम देते हैं, आरआरबी जेई का हो, एएलपी का हो, सीनियर सेक्शन इंजीनियर का हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इनको लग गया झटका। ये ऐसा क्यों बोल रहा है? अभी रिसेंटली एक लेटर निकाली गई थी रेलवे के द्वारा, ये जेन्युइन सी बात है, और उसमें जो वेटिंग लिस्ट वालों की पैनल की वैलिडिटी है वो 31 दिसंबर तक कर दिया गया, और ये भी बोला गया कि अगर ज़रूरत पड़े तो हम एक्सटेंशन भी दे सकते हैं। लेकिन ये तो बोल दिया, लेकिन रेलवे ना वेटिंग लिस्ट वालों को भर रहा है, ना डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रिलीज कर रहा है, सिर्फ अत्याचार हो रही है। अब इस संबंध में हम लोग आरआरबी कोलकाता विजिट करेंगे 4 अगस्त को। अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करिए ताकि वेस्ट बंगाल के जितने भी स्टूडेंट हैं, कम से कम, और सभी जितने भी भाई बंधु जो भी पहुंचो यार 4 अगस्त।